देखिए भाई Redmi Note 8 अनबॉक्सिंग। देखते हैं क्या निकलता है इससे। देखिए Redmi Note 8। भाइयों देखिए देखिए। देखिए भाइयों इससे क्या निकलता है। पहले फ़ोन को ही देखते हैं। ये देखिए हमारा Redmi Note 8। देखिए भाइयों ये फ़ोन ऑन हो गया। फ़ोन को साइड में रखते हैं और देखते हैं इससे क्या निकलता है। इससे एक आपको बैक कवर मिल जाता है। ये साइड में अलग चीज़ है। ये निकला आपका बैक कवर। यहाँ से क्या निकलता है ये देखिए। ये देखिए 18 वाट का फास्ट चार्जर। इसको भी साइड में रखते हैं। और ये टाइप सी केबल, इसको भी साइड में। ये हमारा मोबाइल चालू हो गया है, आप देख सकते हैं। देखिए फ़ोन को से यहाँ नीचे देखिए टाइप सी है, हेडफोन है, स्पीकर है। थोड़ा टाइम ले रहा है। तो देखिए MIU 10 है वर्जन। इसका फ़ोन को ये देखिए 4 कैमरा साइड में ऐसा है। 4000 का इमेज है इसमें। इसको हम स्किप कर रहे हैं। ये देखिए भाइयों फ़ोन चालू हो चुका है। और देखिए एक